नहीं आप जानते आम एसपी बरगढ़ वर्तमान एक्चुअली निशा मुक्त करने बहुत प्रयास जारी रखिंट कौन जगार भी टी चुप दिहनी कौन ये जो किसी खबर पाइला इमिडिएटली आम टीम जा ये करतकाल रात भी आम इनपुट्स आसी जे किसी गाड़ी आसूची दुईटा गाड़ी बरगढ़ भितर कि कौट आस जापार जहाँ आम 6टा टीम एसपी फॉर्म कले इमिडिएटली आ सांगे सांगे स्विफ्ट ऑप्शन जो आमर टाउन पुलिस स्टेशन आईएसी सत्य केंडुलकर नेतृत्व जो टीमटा जाइला सक्सेस है आमर एंट्री पॉइंट ऑफ बरगढ़ एक्चुअली दुईटा गाड़ी आसूला से एक्चुअली से टमाटो केचप फेचप नहीं भितर कप सिरप नहीं आ टोटाल एस्ट्रोनॉमिकली आम देखिलु 6500 बॉटल्स एस्कप थिला विथ सेडेटिव ड्रग्स थिला से लूज भी अच्छी जोटा कि अडल्टेटेड ड्रग्स से धरलु तापर जहाँ पाराफन्य अच्छी से पाराफन्य अनुसार मजिस्ट्रेट प्रेजेंस सब सीजर है तो लीड कलापर से आम एक्चुअली 10 जन लोक थे दुईटा गाड़ी आम 10 जन लोक आप्रेंट कलापर लीड करके आहरी 6 जन ये टाउन थाना केस आम गिरफ कलु टोटाल 16 गिरफ कलु आउ जो 6टा टीम आमर थे कन्फर्म ये विभिन्न थाना एरिया रेड करके 57% को अरेस्ट कर टोटाल 7800 बॉटल्स ऑफ एस्कप ये बर्तमान आम टीम आहरी भी चढ़ाऊ जारी रखी गिरफ आहरी बढ़ आमर यही संक्रांत में 7टा केस होती जिले में विभिन्न थाना गाइसलेट्रे होती पाइकमाल आपंकर सोहेलार होती बरपाली भेडेन होती टाउन होती बहुत जगह केस जंभावन रही 57% आम अरेस्ट कर फरवर्ड कर कहुँ जो 57 जन को आप गिरफ्त कर अकाउंट सब फ्रीज कर हाँ समस्त अकाउंट एक्चुअली फ्रीज कराई अलरेडी आम चिठी ये जाइए समस्त अकाउंट फ्रीज कराई जो एनडीपीएस एक्ट आम कर पाराफन्य अच्छे एनडीपीएस अनुसार सब कर नहीं से एक्चुअली आमर जो मानकर सीज होती 30 सीज होती 27 होती जो मैंने सप्लाई होता डाउन चेन जो 27 सप्लाई होता से जो मैंने रियल पेडलर्स मैंने समस्त रियली जो पेडलर्स समस्त आई जगह ना से तो आम बर्तमान डिस्कस कले प्रोब्लेम हम कि जानते बरगढ़ टाउन भर को एंट्री कला आम धरीचु आईटा तदन चली तदन बाधाप्राप्त हो मुझे कथा डिस्कस निशा मुक्त शुणु आम सब पब्लिक कोऑपरेशन आम दरकार अच्छे आती भी आम कि करुचु पब्लिक कोऑपरेशन ही जो आम धरुचु जनसाधारण को धन्यवाद देवी भी किसी इनफर्मेशन आम रोचे आम सक्सेस होचु आउ बरगढ़ पुलिस तो सब तत्पर अच्छी समस्त निशा मुक्त करने आप देखिए रिसेंटली आम ह्यूज क्वांटिटीज धरुचु आउ स्ट्रिंजेंट एक्शन जोटा एज पर लॉ निया समस्त फरवर्ड कराऊँ।